एक छोटे से गांव में हरिदास नाम का किसान रहता था। एक दिन उसने कहा, आज दाल भात नहीं, कुछ मज़ेदार खाएंगे। उसने गाय से दूध मांगा। गाय बोली, आज दूध नहीं है। बत्तख से अंडा मांगा। उसने कहा, शरीर ठीक नहीं। गुस्से और भूख में हरिदास जंगल चला गया। वहां उसने गिलहरी को मूंगफली बीनते देखा। उसने कहा, थोड़ी मूंगफली दे। लेकिन गिलहरी डरकर भाग गई। हरिदास ने सारी मूंगफली खा ली और बोला, अब मैं मूंगफली की खेती करूंगा। उस दिन से लोग उसे बादाम बाबा हरिदास कहने लगे।